मुर्गी जावेद अपने चूजों के साथ मार्केट जा रही थी, तभी उसका एक चूजा गिरता है और इसका पैर टूट जाता है। कौन है बे? कुत्ता चूजे को उठाता है अरे बड़ा कमजोर लेग पीस है। और चूजे के पैर को ठीक करने का आइडिया सोचने लगता है। ना ना ना। तभी कुत्ते को एक मस्त आइडिया आता है। कुत्ता कबाड़ में से गाड़ी उठाता है और गाड़ी पर थोड़ी बहुत इंजीनियरिंग करता है। इसके बाद चूजे को गाड़ी में बैठा देता, लेकिन इधर मुर्गी जावेद चूजों को गिन रही थी। तभी कुत्ता चूजे को लेकर आता है। जय हिंद दोस्तों। मुर्गी चूजे को उठाती है। कुछ ही दिन में सभी चूजे बड़े हो जाते हैं। ये लंगड़ा चूजा कुत्ते के पास वापस आता है तो कुत्ता इसके गाड़ी में तेल पानी देता है और कुत्ता चूजा को तेज दौड़ना सिखा रहा था। 1 2 3 भागो, दौड़ो, तभी चूजे के पंख देखकर इसे एक आइडिया आता है और धागा बांधकर चूजे को उड़ना सिखा देता है। पंछी बनूं, उड़ती फिरूं,